इस वीडियो में दी हुई जानकारी केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। दिस वीडियो इज ओनली एंड ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस। सब्सक्राइब करें मेडिसिन जानकारी को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेडिसिन जानकारी के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करने वाले कॉपरिल कफ सिरप्स के बारे में। कॉपरिल कफ सिरप्स का क्या यूज है, कब इसको यूज़ किया जाता है, कितने दिनों को यूज़ किया जाता है, यूज़ करने से आपको क्या बेनिफिट हो सकता है, यूज़ करने से आपको क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसके अंदर क्या इंग्रेडिएंट्स या मॉलिक्यूल्स या कंपोजिशन अलग है और किस प्रकार काम करता है, उसका डोज या डोसेंस कितना होना चाहिए, इसका डोज आप किसी दिन मिस कर जाए तो अगले दिन इसका डोज किस तरह से ले सकते हैं, इस सिरप्स का इस्तेमाल किसको नहीं करना चाहिए, इस सिरप्स का इस्तेमाल करते समय क्या प्रिकॉशन रखना चाहिए। तो कॉपरिल कफ सिरप्स के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किए या फिर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। शुरू करते हैं कॉपरिल कफ सिरप, जो कि हमारे पास 100 लेवल का बोतल है, जिसकी एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी 82.50 यानी कि 82 रुपये करीब इसकी एमआरपी है। कॉपरिल कफ सिरप को सिप्ला लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक नामसेंस कंपनी है और बहुत सारे एलोपैथिक मेडिसिन भी बनाती है। कॉपरिल कफ सिरप्स के अंदर इंग्रेडिएंट्स या मॉलिक्यूल्स के कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स है डाइपीन हाइड्रामेंट्स, अमोनियम क्लोराइड्स, सोडियम साइट्रेट्स सिरप इसके अंदर डाले गए हैं। कॉपरिल कफ सिरप्स का यूज़ के बारे में बात करें तो इसका इस्तेमाल ट्रीटमेंट करता है कफ यानी कि खांसी के इलाज के लिए सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये सिरप्स एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना, नाक में जमाव, चीखने या आंखों से पानी आना और जकड़न या जमाव से राहत देता है। यह नाक, विडम पाइप्स और लंग्स में बलगम को भी पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। कॉपरिल कफ सिरप्स का डोज और डोसेंस की बात करें तो उसका डोज और डोसेंस आपकी एज और वेट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी एज कितनी और वेट कितना है, और उसका डोज और डोसेंस आफ्टर में रहता है यानी कि सिरप्स को खाना खाने के बाद दिया जाता है। और इस सिरप्स का डोज और डोसेंस अपने डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार इसका इस्तेमाल करें। कॉपरिल कफ सिरप्स का डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रेस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं और आपके लक्षण वापस आ सकते हैं, आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। अपनी हेल्थ केयर टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताइए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वह दवाई इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती है। इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स पेट में दर्द होना, तालमेल में गड़बड़ी, श्वसन तंत्र में गाढ़ा स्त्राव, एलर्जिक रिएक्शन शामिल हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं, आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती है, इसलिए जब तक यह न जान लें कि इस दवा कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम नहीं करें जिससे मानसिक फोकस की आवश्यकता होती है। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें, क्योंकि इससे अधिक चक्कर आ सकते हैं। इस दवा का सेल्फ मेडिकेशन का समर्थन न करें या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाव न दें। यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइड लेना फायदेमंद है। अगर आप लीवर या किडनी से बीमारी से पीड़ित हैं तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। अगर आप गर्भवती है या गर्भधारण की योजना बना रही है या स्तनपान करा रही है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। कॉपरिल कफ सिरप्स किस प्रकार काम करता है यानी कि हाउ टू वर्क्स कॉपरिल कफ सिरप्स। कॉपरिल कफ सिरप्स के अंदर जो 3 दवाई रहती है यानी कि डाइपीन हाइड्रामेट्स, अमोनियम क्लोराइड्स एंड सोडियम साइट्रेट्स, जो कि रिलीज करता है कब्ज के लिए। डाइपीन हाइड्रामेट्स एक एंटी एलर्जिक दवाई है जो एलर्जी के लक्षण जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी गिरना, छींक आने की स्थिति से राहत पहुंचाता है। अमोनियम क्लोराइड्स एक एक्सपोर्टोरेंट है जो बलगम यानी कि कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और श्वास नली से इसे बाहर निकालने में मदद करता है। सोडियम साइट्रेट्स एक म्यूकोलाइटिक्स है जो कि म्यूकस यानी कि कफ को पतला तथा कम चिपचिपा बनाता है। इस प्रकार से ये खांसी को बाहर निकालना आसान बनाता है। कॉपरिल कफ सिरप्स को यूज़ करने के पहले अपने जनरल फिजिशियन या फैमिली डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करिए, बाद में सिरप्स का इस्तेमाल करिए। अपने मन से कॉपरिल कफ सिरप्स का इस्तेमाल कभी भी नहीं करिए। तो कॉपरिल कफ सिरप्स के बारे में कुछ भी डाउट हो तो हमारी कमेंट सेक्शन में बताइए, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में ईमेल दीजिए, वहाँ पर बताइए। कॉपरिल कफ सिरप्स का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियोज़। ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पस और नॉलेज के लिए था। कोई भी सिरप या कफ सिरप्स का इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें।